तो गाइस स्वागत है आप सबका हमारे चैनल जेंसन्स कार एक्सेसरीज़ की एक और नई वीडियो में। और आज आप जो देख पा रहे हैं वो है एक स्कॉर्पियो 2006 मॉडल, जिसे हम करने जा रहे हैं एक कंप्लीट इंटीरियर और एक्सटीरियर मेकओवर से लेस। तो ये है इस कार की स्टॉक कंडीशन गाइस, जो आप चेकआउट कर सकते हैं। इस कार में कंप्लीट बॉडी को रीपेंट की ज़रूरत है और इसे कम्प्लीटली रीपेंट किया भी जाएगा। इंटीरियर जो इसका स्टॉक आता है ये आपके सामने, दिस इज़ हाउ इट लुक्स। और अभी हम देने जा रहे हैं इसे एक बहुत ही लाजवाब न्यू इंटीरियर, जो वीडियो के एंड में आपको दिखाऊंगा। दिस इज़ द स्टॉक इंटीरियर ऑफ दिस कार। और ये है इसकी कंप्लीट रूफ और इसकी डेंटिंग का काम हो चुका है स्टार्ट। तो गाइज ये है इसका प्रोसेस, इसकी डेंटिंग पेंटिंग का, जो इसके पार्ट्स को डिसमेंटल कर दिया गया है, सारे पार्ट्स को रिमूव कर दिया गया है। एंड इसकी सीट्स को हम बनाने जा रहे हैं मॉडिफाइड एक्स्ट्रा कंफर्ट सीट्स। दिस इज़ द वर्क इन प्रोग्रेस ऑफ द पेंट जॉब। और इसके अलावा जो इसके इंटीरियर है उसका काम भी आपको दिखाता हूँ। दिस इज़ द फैब्रिकेशन ऑफ द रूफ। और रूफ़ के अलावा गाइज इसके स्टीयरिंग से लेकर इसके डोर पैड्स तक और सीट्स तक इसकी पूरी इसको थीम को हमने देने जा रहे हैं एक मस्टर्ड कलर। और ये है इसके जो फाइनल डोर पैड्स और सीट्स जो इसकी रेडी हो चुकी हैं। और इसके जो इंटीरियर पैनल्स है उसे हमने कर दिया है पेंट, जो स्क्रैची और वोन आउट हो चुके थे। And this guys is the final interior of this car with the customized seats, interior modified, and इसके steering पर leather upholstery पर पूरी तरह से fabrication हो चुकी है complete। गाइज इसमें एंड्रॉयड इंफोटेनमेंट सिस्टम भी लग चुका है। और अगर आप बिलीव करें तो ये वही कार है जो थोड़ी देर पहले बहुत ही वोन आउट कंडीशन में थी, और इसे हमने बिल्कुल ही एक ब्रांड न्यू लुक दे दी है। रूफ़ को भी इसके फैब्रिकेट कर दिया थ्रेड लाइनर रूफ़ के साथ, और इसके स्टीयरिंग से लेके डैशबोर्ड तक कंप्लीट थीम जो है हमने इसे मस्टर्ड कलर में दे दिया है रेडी। दिस इज़ द मस्टर्ड कलर इंटीरियर ऑफ दिस कार। और इस कार का जो इंटीरियर कैसा लगा आप हमें वीडियो में बताइए फाइनल आउटलुक में कि कैसा लगा आपको इस कार का फाइनल इंटीरियर। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट, इसमें सेंटर लॉकिंग है जो हमने इंस्टॉल कर दी है, जो ख़राब हो चुकी थी कार की, वो भी हमने प्रॉपर वर्किंग के साथ इसकी चला दी है। एंड दिस इज़ द एक्सटीरियर ऑफ दिस कार आफ्टर द पेंट जॉब इज़ डन। तो अब इस कार पर कोई स्क्रैचेस नहीं है, कोई इंटीरियर में कमी नहीं है। दिस इज़ हाउ द कार लुक्स आफ्टर द जॉब इज़ डन।